Good morning, dear students. In today's class, we will start the new unit. We will start Unit 4 and Lesson 7. The lesson is Once I Saw a Little Bird. This is a short poem. Sing and enjoy this poem. Once I saw a little bird, come hop, hop, hop. I cried, little bird, will you stop, stop, stop? I was going to the window to say, how do you do? But he shook his little tail and away he flew. आप लोग जानते हैं कि छोटे बच्चे चिड़िया को देखकर बहुत खुश हो जाते हैं, है ना। तो इस पोयम में यही कह रहा है कि वंस आई सॉ ए लिटिल बर्ड, एक बार मैंने एक छोटी चिड़िया देखी और वो बच्चा जो चाहता था कि वो चिड़िया मेरे आंगन में आकर उछले कूदे इधर उधर, मतलब कि उड़े, उसके साथ रहे। वो बच्चा उस चिड़िया को अपने पास चाहता था, इसीलिए वो उसको कह रहा था वन कम हॉप हॉप हॉप। आई क्राइड लिटिल बर्ड विल यू स्टॉप स्टॉप स्टॉप। लेकिन चिड़िया जो है वो मतलब कि इंसान को देखकर डर जाती है, इसलिए वो उड़ जाती है, लेकिन वो उसके कहने पे नहीं रुकती है और वो चली जाती है। ठीक है। आई वॉज गोइंग टू द विंडो टू से हाउ डू यू डू। वो बच्चा कह रहा है कि जैसे ही वो चिड़िया उसके घर के खिड़की पे आके बैठती है, वो उस चिड़िया को पकड़ने के लिए जाता है। ठीक है। वो उससे पूछने जाता है कि हाउ डू यू डू, तुम कैसी हो। वो चिड़िया से बात करना चाहता है, लेकिन चिड़िया उसको देखकर डर जाती है और वो उड़ जाती है आकाश में, है ना। टू से हाउ डू यू डू, वो उसको कहता है कि चिड़िया तुम बताओ कैसी हो। बट ही शॉक हिज लिटिल टेल एंड अवे ही फ्लू। और लेकिन वो झटके से अपने पूंछ को झटकाती है और वो आसमान में उड़ जाती है। ठीक है। हम आते हैं इस चैप्टर के न्यू वर्ड्स पे। तो इसका पहला न्यू वर्ड्स है बर्ड। बर्ड का मतलब होता है चिड़िया। हॉप, हॉप का मतलब होता है उछलना। फिर स्टॉप, स्टॉप का मतलब रुकना। टेल का मतलब पूंछ और विंडो का मतलब खिड़की। Now the next topic in this page number, in this lesson is let's read. The bird flies out of the window. चिड़िया जो है विंडोज के बाहर उड़ जाती है, फ्लाइज आउट हो जाती है, मतलब बाहर चली जाती है खिड़की से। वी मस्ट स्टॉप कटिंग ट्रीज, हमें पेड़ों के काटने को रोकना चाहिए, है ना। क्योंकि पेड़ कटते हैं तो फिर चिड़िया को भी दिक्कत होती है, चिड़िया अपना घोंसला नहीं बना पाती है। पेड़ों पर ही ना चिड़िया अपना घोंसला बनाती है। और वैसे भी जो जानवर वगैरह होते हैं, इनको जंगलों में रहना पसंद होता है, पेड़ों पर रहना पसंद होता है। तो उनके सहूलियत के हिसाब से हमें पेड़ों को नहीं काटना चाहिए। तो इस पोएम से हमने सीखा कि चिड़िया को पेड़ होना चाहिए उसके लिए, ताकि वो अपना घोंसला पेड़ों पर बना सके और वो इंसान से ना डरे, उसकी भी हमें देखभाल करनी चाहिए। अब नेक्स्ट वीडियो क्लास में मैं इसका न्यू वर्ड्स करवा दूंगी और क्वेश्चन आंसर्स भी करवा दूंगी। टिल देन आप अपने घर में अच्छे से रहिएगा और अच्छे से पढ़िएगा। थैंक यू माय डियर स्टूडेंट्स।